कोल्ड और खांसी के टाइम बेबी के लिए मैंने बनाया सिंपल होममेड मसाज ऑयल। इसके लिए मैंने लिया मस्टर्ड ऑयल, गार्लिक, अजवाइन और लौंग। सभी इंग्रेडिएंट को लो फ्लेम पर हल्का सा गर्म करके ऑयल को ठंडा कर लेंगे। फिर इसे छानकर बेबी की चेस्ट, बैक और फीट पर जेंटल मसाज के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये ट्रेडिशनल होममेड रेमेडी है जो कोल्ड और कफ में कंफर्ट देने के लिए यूज़ की जाती है। बेबी की स्किन पर लगाने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर करें।